हेलो मिस पम्मी। पम्मी जी आप कहाँ पर हैं? आपका भैया का फोन आया मिस पम्मी, प्लीज पिक अप द कॉल। पम्मी जी आपका फोन का घंटी बज रहा है मिस पम्मी, प्लीज पम्मी पिक अप द कॉल। हेलो मिस पम्मी जी, अभी तक आप अपना फोन नहीं ले पाए, प्लीज पम्मी जी थोड़ी सी टाइम निकाल के फोन उठा लीजिए, प्लीज पम्मी जी पिक अप द कॉल।